Hi students, myself Ravindra Kumar and I hope you all are fine. Today we will study a very beautiful poem Daffodils which is composed by a great nature poet William Wordsworth. जी हाँ प्यारे बच्चों, आज हम इस बहुत ही सुंदर कविता को पढ़ेंगे जिसका नाम है डैफोडिल्स और जिसके कंपोजर हैं एक महान पोएट विलियम वर्ड्सवर्थ। तो प्यारे बच्चों, इस पोएम को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि विलियम वर्ड्सवर्थ की एक बहन हुआ करती थी जिनका नाम था डॉर्थी। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, उनकी सिस्टर का नाम था डॉर्थी। और एक दिन जब एक्चुअली डॉर्थी उनकी बहन तो थी ही, लेकिन साथ में एक बहुत ही अच्छी दोस्त भी हुआ करती थी। तो प्यारे बच्चों, एक दिन जब वो अपने बहन के साथ एक झील के किनारे से होकर गुजर रहे थे तो उनकी नज़र इन सुंदर फूलों के एक झुंड पर पड़ी और इन डैफोडिल्स के फूलों को देखकर वह अपने आप को इस महान कविता को लिखने से नहीं रोक सके। तो डियर स्टूडेंट्स, लेट अस ट्राई टू एक्सप्लेन दिस ब्यूटीफुल पोएम। तो इन द फर्स्ट स्टैंजा द पोएट is telling that I wandered lonely as a cloud. I wandered lonely as a cloud that floats on high over wells and hills. पहले स्टेंजा में पोएट कहता है कि जैसे एक बादल घाटियों और पहाड़ियों के ऊपर एमलेसली भटकता है, उसी तरह से मैं भी यहाँ वहाँ एमलेसली भटक रहा था। A host of golden daffodils beside the lake, beneath the trees, floating and dancing in the breeze. तभी मैंने झील के बगल में और पेड़ों के नीचे डैफोडिल्स फूलों का एक बहुत बड़ा झुंड देखा। ये डैफोडिल्स शाम की ठंडी हवा के साथ साथ लहरा रहे थे और नाच रहे थे। Let us try to explain second stanza also. In second stanza, the poet is telling, continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. जैसे आकाशगंगा में तारे लगातार टिमटिमाते रहते हैं, इसी तरह से डैफोडिल्स भी चमक रहे थे। They stretched in never-ending line along the margin of a bay. वे खाड़ी में एक ऐसी लंबी कतार में फैले हुए थे जिसका कहीं भी अंत नहीं होता था। तो 10,000 saw I at a glance, tossing their head in tossing dance. मैंने एक ही झलक में 10,000 फूलों को देखा। वे उत्साहपूर्वक अपने सिर को हिला रहे थे। टॉसिंग देयर हेड्स, वे अपने सिर को उत्साहपूर्वक हिला रहे थे। एंड स्प्रेटली डांस, और वो नाच रहे थे। द वेव्स बिसाइड देम डांस्ड बट दे आउट डिड द स्पार्कलिंग वेव्स इन ग्ली. इन थर्ड स्टैंजा द पोएट इज ट्राइंग टू से दैट कि डैफोडिल्स के बगल में उठने वाली लहरें भी नाच रही थीं, लेकिन उनका डांस इन फूलों की तुलना में फीका था। A poet could not but be gay in such a jocund company. एक कवि इन उल्लासित फूलों के सानिध्य में अपने आप को पाकर खुश होने से रोक नहीं सका। I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. मैं इन फूलों की सुंदरता को देखता रहा, बस देखता रहा, और उसके मन में यानी पोइट के मन में एक ख्याल आया कि फूलों की सुंदरता ही उसके लिए सबसे बड़ा धन है। जी हाँ बच्चों, एक्चुअली खुशी जो है, खुशी का पैमाना सबके लिए अलग अलग होता है बच्चों। जैसे एक बिजनेसमैन के लिए पैसा ही उसके लिए खुशी है,
माता पिता के लिए उनके बच्चे सबसे बड़ी खुशी के कारण बनते हैं। एक टीचर के लिए, हमारे लिए आपकी सफलता सबसे बड़ी खुशी का कारण बनती है। और उसी तरह से पोइट के लिए उसे उसकी खुशी का सबसे बड़ा कारण ये सुंदर डैफोडिल्स थे। तो प्यारे बच्चों, डैफोडिल्स को देखना उसके लिए धन से भी बड़ा था। नाउ try to explain the last stanza. For oft when on my couch I lie in vacant or in pensive mood. प्राय जब मैं अपने सोफे पे लेटा हुआ होता हूँ इन वैकेंट और इन पेंसिव मूड, और जब मैं दुखी होता हूँ, जब मैं अकेला होता हूँ, दुखी होता हूँ, The flash upon that inward eye, तब वो मेरे मन की आँखों में चमकते हैं। Which is the bliss of solitude, जो कि खुशी और आनंद से मेरे मन को भर देते हैं। And then my heart with pleasure fill, और तब मेरा हृदय आनंद से भर जाता है। एंड डांसेस विद द डैफोडिल्स, और इन सुंदर सुनहरे डैफोडिल्स के साथ मेरा हृदय भी नाचने लगता है। तो डे स्टूडेंट्स, आई होप इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू। थैंक यू, बाय बाय।